किसी की आंख का नूर हूं। ना किसी की आंख का नूर हूं, ना किसी के दिल का करार हूं, ना किसी की आंख का नूर हूं, ना किसी के दिल का करार हूं, जो किसी के काम ना आ सके, जो किसी के काम ना आ सके, मैं वो एक मुश्त गुबार हूँ, ना किसी की आंख का नूर हूँ। लोगों कान लगा कर सुनो, ये आवाजें दीवाने खास से आ रही हैं, जहां जिल्ले सुभानी साहब कराने सानी आलम पनाह अबू जफर सिराजुद्दीन मोहम्मद बहादुर शाह गाजी पर सरबलंदी का गुनाह करने के जुर्म में मुकदमा चल रहा है। कंपनी बहादुर बनाम अबू जफर सिराजुद्दीन मोहम्मद, मुल्ज़िम को हाजिर किया जाए। मुल्ज़िम सिराजुद्दीन, क्या तुम्हें ये सारे जज साहबान कबूल है? हमें ये अदालत ही कबूल नहीं, या इंसाफ के नाम पर नाइंसाफी का तमाशा हो रहा है। गुलाम अब्बास। हुजूर। मिस्टर अब्बास, मुल्ज़िम को समझाइए कि अदालत से बात करने का ये तरीका नहीं है। जी हुजूर। मुल्ज़िम, जब हम इस अदालत को तस्लीम नहीं करते तो मुल्ज़िम कैसे हो गए? अगर तुम्हारे वतन पर कुछ नमक हराम, एहसान फरामोश गैर मुल्की हमला करें और तुम्हारी मलिका विक्टोरिया को पकड़कर बकिंगहम महल में उन पर मुकदमा चलाएं, तो क्या तुम उन नमक हराम को ये हक दोगे कि मलिका विक्टोरिया को मुल्ज़िमा कह के मुखातिब करें? What nonsense! इन जंजीरों का ये मतलब नहीं कि हम मुल्ज़िम हो गए, क्योंकि ये जंजीरें तुम्हारी नमक हरामी, एहसान फरामोशी, बदहदी और जुल्म की निशानियां हैं। हम इस मुल्क के बादशाह हैं, हमें जिल्ले सुभानी कहकर मुखातिब किया जाए। ये अदालत हाँ मैजेस्टी क्वीन ऑफ इंग्लैंड के सिवा किसी और मैजेस्टी को तस्लीम नहीं करती है। ये एक फौजी अदालत है जो तुम्हारे खिलाफ कंपनी बहादुर का मुकदमा सुन रही है। मुल्ज़िम आगे इस बात का ख्याल रखे। गुस्ताख। कैदी को फतेहजुन सुना जाए। योर लॉर्डशिप, मुल्ज़िम पर कंपनी सरकार के खिलाफ बगावत करने का और 49 ब्रिटिश औरतों और बच्चों की कत्ल करने का वास्ते इल्जाम लगा हुआ है। क्या मुल्ज़िम अपने ये जुर्म कबूल करता है? नहीं, हम तुम पर इल्जाम लगाते कि खामोश। गुस्ताख। प्रोसीड मिस्टर हैरियट। योर लॉर्डशिप, कंपनी सरकार मुल्ज़िम को महीना 1,00,000 खलदार रुपया तनख्वाह दिया कर। झूठों पर खुदा की लानत।
خدا ہمیں وہ دن دیکھنے کے لیے زندہ نہ رکھے جس دن ہم فرنگیوں کی دی ہوئی تنخواہ قبول فرمائیں. سچ تو یہ ہے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی اور آج ہانی شاہ عالم کے درمیان باقاعدہ سمجھوتا ہوا تھا کہ کمپنی تاج دلی کی طرف سے لگان وصول کرے گی اور اس کے بدلے میں معاوضے کے طور پر 26 لاکھ روپے سالانہ تاجدار دلی کی خدمت میں پیش کرے گی, خدمت میں. لیکن کمپنی نے دغا کی اور 26 لاکھ روپے سالانہ گھٹ کر 12 لاکھ روپے سالانہ رہ گئی. Objection overruled. This has nothing to do with the case. Proceed, Mr. Harriet. اس 1 لاکھ روپیہ کمانے والے سو کال بادشاہ نے کمپنی سرکار کے خلاف بغاوت کیا. بغاوت نہیں کی, اپنی سر بلندے کے حفاظت کے لیے تلوار اٹھائی. تم لوگ لال قلعے کے ملازم تھے, جب تم نے نمک حرامی کا راستہ پکڑا تمہیں سزا دینے کے لیے ہمیں ہتھیار اٹھانا پڑا. Your Lordship, 10 مئی اور 1 اکتوبر 1857 کے بیچ میں آرٹلری ریجیمنٹ کے صوبے دار بخت کا رویلا کو ملزم نے بغاوت کے واسطے بھڑکایا اور اسی بیچ اس نے اپنی بادشاہت کا اعلان بھی کر دیا اور دلی شہر کے باہر کے بہت سے لوگ جو انہی کے معافی کمپنی کے ریاض تھے ان لوگوں کو اس نے باغی بنایا اور دھوکے سے دلی شہر پر قبضہ کر لیا اور کمپنی کی فوج کے لڑنے کے واسطے سو کال اپنی شاہی فوج بھیجا. اکیلا بغاوت کا ظلم ایسا ظلم ہے جس کے لیے ملزم کو پھانسی کی سزا ملنی چاہیے. حیرت کی بات ہے, تم لوگ اپنے آپ کو مہذب کہتے ہو لیکن تم میں اتنی بھی انسانیت نہیں کہ انسانوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے. تم نے ہمارے ساتھ اور ہمارے ہزاروں ہزار ہم وطن کے ساتھ ایسا ظالمانہ سلوک کیا ہے تاریخ کے پاس جس کی مثال نہیں. اپنے کپڑوں کے کارخانوں کو زندہ رکھنے کے لیے تم نے ہمارے دستکاروں کے انگوٹھے کاٹ ڈالے, اپنے دونوں مہذب ہاتھوں سے ہمارے وطن کو لوٹا اور اتنا لوٹا کہ ہمارا سرخیز ملک کنگال ہو گیا. اور جب ہم نے لوٹنے سے انکار کیا تو کہتے ہو کہ ہم باغی ہیں. آج کی لہولہان دلی کی قسم, سڑکوں پر لٹکی ہوئی بے گناہ لاشوں کی قسم, توپ دم کیے جانے والے جاں بازوں کی قسم, ہم نے بغاوت نہیں کی, تم نے نمک حرامی کی. اس قسم کی باتیں ذلے سبحانی کے مقدمے کو اور بھی کمزور کریں گی. کیسا مقدمہ غلام عباس, اس مقدمے کا فیصلہ تو پہلے سے کیا جا چکا ہوا, ان کی تفریح کے لیے ہم اپنا تماشا نہیں بنوانا چاہتے ہیں. جناب ڈائس, مقدمہ یہ ہے کہ تمہارے ملک کے سوداگروں کی ایک ٹولی مہربانیوں کی بھیک مانگتی ہوئی ہمارے بزرگوں کے دربار میں حاضر ہوئی تھی اور آج سوداگروں کی وہی ٹولی کمپنی بہادر بن کے ہم سے کہہ رہی کہ ہم باغی ہیں. ہم ابو ظفر سراج الدین محمد بہادر شاہ تاجدار ہند باغی ہیں, ہم نے بغاوت کی. آج جسے تم بغاوت کہہ رہے ہو تاریخ اسے ہماری جنگ آزادی کا پہلا قدم کہے گی. اور یہ مت بھولو, آزادی کی لڑائی ایک بار شروع ہو جاتی ہے تو مکمل آزادی حاصل کیے بنا ختم نہیں ہوتی. تم اپنے ظلموں کے انتہا لاؤ, ہم اپنی قربانیوں کا حوصلہ لاتے رہیں گے. اس لیے ابو ظفر کی شکست ہندوستان کی شکست مت سمجھ لینا. ہم نے ملزم کو بیچ میں اس لیے انٹرپٹ نہیں کیا یور لارڈشپ کہ کل ہسٹری ہم پر یہ الزام نہ لگائے کہ ہم نے اسے صفائی کا موقع نہیں دیا. ہمیں غیر ملکی کہنے والا ملزم یہ بوجھ رہا ہے کہ وہ خود غیر ملکی ہے. ان کے پردادا ظہیر الدین بابر ہندوستانی نہیں تھے, بہاری آدمی تھے اور جبھی سے اسی خاندان نے اس ملک کی ہندو آبادی کو غلام بنا کے رکھا. غلط ہے, یہ غلط ہے, خدا کی قسم یہ غلط ہے. آج یہانی ظہیر الدین بابر باہر سے ضرور تشریف لائے تھے لیکن اس ملک کو لوٹ کر واپس نہیں چلے گئے. انہیں وطن کی تلاش تھی اور وہ یہیں بس گئے اور ہم مغل سے ہندوستانی بن گئے. لیکن یہ تبدیلی اتنی بڑی ہے کہ تمہاری ہلکے رنگوں والی آنکھوں میں سما نہیں سکتی, اس لیے تم ہم پر مقدمہ چلا کر ہندو اور مسلمانوں کے بیچ دیوار کھڑی کر رہے ہو. What do you mean? تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں کے ہندوؤں اور مسلمان مغل بادشاہوں میں غلام اور آقا کا رشتہ نہیں ہے. ہم نے بھی یہاں اسی طرح بادشاہت کی جس طرح چندرگپت اور وکرمادتیہ اور دوسرے عظیم ہندوستانی بادشاہوں نے بادشاہتیں کی تھی. ہم تاریخ کی اسی کتاب کا ایک ورق ہیں, ہم اسی رشتے کے ایک وارث ہیں, ہم اسی روایت کے سلسلے کی ایک کڑی ہیں. اگر ہندو اور مسلمانوں کے بیچ کوئی دیوار ہوتی تو سر بلند میواتی مسلمان اکبر اعظم کے خلاف رانا پرتاپ کا ساتھ نہیں دیتے. ہماری پہلی پہچان بھی یہی ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں اور یہی ہماری آخری پہچان ہے. اور اگر اس دیوان خاص میں تاریخ موجود ہو تو لکھ لے کہ ابو ظفر کی شکست ہندوستان کی شکست نہیں,
नामुनसिफ हो, अपना फैसला सुनाने से पहले हमारा फैसला सुन लो। हम इसी मुल्क के हैं और इसी मुल्क के रहेंगे। हम जिंदा भी यहीं रहे और मरे भी तो यहीं मरे, और दो गज जमीन लेकर यहीं पड़ रहे हैं। हमारे बाद आने वाली नस्ल भी यहीं की होगी, लेकिन तुम यहाँ के नहीं हो और होगे भी नहीं, इसलिए आज नहीं तो कल इस मुल्क के लोग तुम्हें निकाल फेंकेंगे। हमें सिर्फ ये डर है कि जाते जाते कहीं हिंदुस्तान के दिल के शीशे पर कोई लकीर न डाल जाओ जो मिटाए न बने, कोई ऐसा उश्कुला ना छोड़ जाओ जो आगे चलकर हिंदू और मुसलमानों के बीच में दीवार डाल दे। मुल्ज़िम शायर अच्छा है, इसी दीवाने खास में बड़े बड़े मुशायरे हुआ करते थे, लेकिन आज यहां मुशायरा नहीं हो रहा है, आज एक संगीन मुकदमा की कार्रवाई हो रही है, इसीलिए मैं मुकर्रर वाह वाह इरशाद नहीं कहूंगा। मुल्ज़िम अबू जफर, क्या यह सच नहीं है कि 10 मई और 1 अक्टूबर 1857 के बीच में तुमने मोहम्मद खां सूबेदार, रेजिमेंट तोपखाना और दूसरे हिंदी अफसरों और सिपाहियों को कंपनी सरकार के खिलाफ बगावत करने के वास्ते अस्काया? सच तो यह है कि हमने आजादी का ऐलान किया और यह कहा कि हम तुमको हिंदुस्तान की तकदीर का मालिक नहीं बनने देंगे। और क्या यह भी सच नहीं है कि तुमने अपने आप को बादशाह हिंद मशहूर किया? बादशाह हिंद तो हम हैं ही, तुम लोग अलबत्ता चोर दरवाजे से दीवाने खास तक चले आए। हमें यहां इसलिए आना पड़ा कि हम ये नहीं चाहते थे कि इंडिया जैसा जरखेज हरा भरा मुल्क तुम्हारा जैसा नाकारा बादशाह की रेमो कर्मों पर पड़ा रहे। क्या हमारे हिंदुस्तान ने तुमसे फरियाद की थी? तुम्हें यह हक किसने दिया कि हमारे घर आंगन का बंदोबस्त करने? मुल्ज़िम अबू जफर, यहां पर कोई सियासी बहस नहीं चल रही है, तुम पर कत्ल और बगावत का मुकदमा चल रहा है। तुम्हारी वजह से सैकड़ों अंग्रेजों की लाशें पाई गईं। अगर लाशों का हिसाब ही करना है तो वो भी कर लो। एक फिरंगी की लाश के सामने 100 हिंदुस्तानियों की लाशें रखो, उसके बाद जो हजारों हजार हिंदुस्तानी लाशें बच रहेंगी उनका हिसाब कौन करेगा, हैरियट या तुम? मुकदमा ये नहीं कि किसके आदमी ज्यादा मरे, मुकदमा ये है कि तुमने बगावत की। अगर ये बगावत है तो फिर बगावत ही सही, लेकिन अपना फैसला सुनाने से पहले हमारी पेशीन को ही सुन लो। आज जहां हम खड़े किए गए हैं, कल वहां तुम खड़े किए जाओगे, और तारीख की अदालत में तुम पर एहसान फरामोशी, नमक हरामी और जुल्म का मुकदमा चल रहा होगा। अब अपना फैसला सुनाओ और ये इंसाफ का नाटक बंद करो।
मुलजिम अबू जफर वल्द अकबर सानी साकिन लाल किला और शहर दिल्ली, तुम पर सरकार हिंद के खिलाफ बगावत करने और 49 अंग्रेज औरतों और बच्चों के कत्ल करने का जुर्म साबित हुआ। चूंकि सरकार हिंद मुलजिम की जान बख्शी का वादा कर चुके हैं, इसलिए फौजी अदालत मुलजिम अबू जफर सिराजुद्दीन मोहम्मद तुम्हें उम्र कैद की सजा देती है। बाकी यह फैसला सरकार हिंद करेगी कि मुलजिम यह सजा कहां काटेगा। मेरा रंग रूप बिगड़ गया, मेरा यार मुझसे बिछड़ गया। पता है वो मेरा यार, वो मेरा ताजदार, वारिसे अकबर और शाहे जहां आज कहां है? वो वहां है जहां ना हवा का गुजर है ना धूप का। मल्लिका आलिया जिल्ले सुभानी, जिले सुभानी, आलम पन्हा, वारिस अकबर व शाह जहां, बादशाह हिंदुस्तान अबू जफर, सिराजुद्दीन मोहम्मद बहादुर शाह गाजी की खिदमत में ये कनीज जीनत महल बंदगी अर्ज करती है। मलिका आलिया, कनीज को बात पूरी करने दी जाए। जिले सुभानी, बंदी जिले सुभानी की खिदमत में दिली मुबारकबाद पेश करने आई है। मुबारकबाद मलिका आलिया। जिल्ले सुभानी, मुबारकबाद। बेटों का सर कटवा कर तस्बीह पढ़ने और शारी करने के लिए तो आजाद हो गए। इकबाल की बुलंदी की अगर यही रफ्तार रही जिल्ले सुभानी, तो इंशाल्लाह जो लोग बच रहे हैं वो भी कत्ल हो जाएंगे और तब आप पूरी तरह आजाद हो जाएंगे। जीनत महल, जीनत महल, जीनत महल, कहाँ है वो महल जिसकी मैं जीनत हूँ? कहाँ है वो महल, ये कोठरी जिसमें ना धूप ना हवा? जिल्ले सुभानी, अपनी मलिका का लिबास देखे, भला किसी मलिका को ये लिबास मैसर हुआ होगा? जिल्ले सुभानी, इन बर्तनों को देखे, इन बर्तनों में आप खाना नौश फरमाते हैं, इनसे अच्छे बर्तनों में तो दिल्ली के फकीर खाना खाते हैं। तो आपको महल चाहिए, अच्छे लिबास चाहिए, अच्छे बर्तनों में शाही खाना चाहिए, तो आप चली जाएं रेसिडेंट साहब के पास और उनसे माफी मांग लें। हाथ जोड़ कर कहिए कि हमें वतन की आजादी नहीं चाहिए, हमें एक महल चाहिए, हमें सोने चांदी के बर्तन चाहिए, हमें मखमल और संजाब का लिबास चाहिए। जाइए और हमें इस तारीख हुजूर में बैठकर हिंदुस्तान के बारे में सोचने दीजिए। हमें उन हजारों हजार लोगों के बारे में सोचने दीजिए जो आज़ादी वतन के राह में शहीद हो चुके हैं और जो हमारे बाद ये मुकद्दस लड़ाई जारी रखेंगे। उनकी लंबी उम्र के लिए हमें दुआ मांगने दीजिए। हमें इस अंधेरी कोठरी और इस मैले कुचेले लिबास से कोई शिकायत नहीं, और हमारे पास बेटों पर रोने के लिए वक्त भी नहीं, क्योंकि हमारे सारे आंसू हमारे इस वतन की शिकस्त के लिए वक्फ़ हैं। और उन शहजादों के लिए हम रोना भी नहीं चाहते जिन्हें हिंदुस्तान से ज़्यादा अपनी वली अहद की फिक्र थी। अगर खुदा ने हमें बेहतर शहजादे दिए होते तो शायद जंग आज़ादी का अंजाम कुछ और होता। हमने भी कुछ ऐसे ही गुनाह किए होंगे, वरना हम ऐसी जिंदगी के मुस्तहक तो न थे। लेकिन बेगम, आपने तो कोई गुनाह नहीं किया, फिर आप हमारी गुनाहों की सजा क्यों भुगतते? जल्दी सुबह में बेगम, हम तुमसे शर्मिंदा हैं। हम तुम्हें मलिका बनाकर लाए थे, हम अपना वादा पूरा ना कर सके। अगर आप चाहें तो हम आपको सात जिंदगी गुजारने के तहत से आजाद कर दें। जल्दी सुबह में ऐसा ना कही, ऐसा ना कही जल्दी सुबह में।
मुझे अपनी जिंदगी के लिए कोई शिकायत नहीं है, लेकिन लेकिन मैं आपको इस हालत में नहीं देख सकती सिर्फ सुबह नहीं, आपको इस हालत में नहीं देख सकती। खुदा करे मेरे जमा पख्त की भी उम्र आपको लग जाए जिले सुबहानी, मुझे माफ फरमाइए जिले सुबहानी, मुझे माफ फरमाइए। खुदा जानता है मलिका आलिया हमारे दिल में तुम्हारे लिए कितना प्यार है। बेगम हम एक दुआ मांगने जा रहे हैं, आप आमीन कह दीजिएगा। जी जिले सुबहानी। अहमद बेग जिले सुबहानी तुम भी आमीन कहियो। मालिक के दो जहां ये गुनहगार तेरी रहमतों से मायूस नहीं, तू ही जिसे चाहे इज्जत दे, तू ही जिसे चाहे जिल्लत दे। बंदे का फर्ज यही है कि हर हाल में तेरा शुक्र अदा करते रहे। बारे इलाहा हम इस कोठरी के लिए शुक्रगुजार हैं कि हमें दिन की धूप और रात की ओस से बचाती है। हम इस मैले कुचले लिबास के लिए भी शुक्रगुजार हैं कि हमें बरहंगी के ऐब से बचाता है। पालने वाले इस बूढ़े कमजोर अबू जफर की एक आखिरी ख्वाहिश भी पूरी कर दे। बख्शने वाले हमें दिल्ली में मरने की इज्जत बख्श कि हमारी खाक वतन की खाक में मिल जाए। भाई तुम दोनों में से किसी ने आमीन नहीं कहा, कितने खुशकिस्मत हो कि जब चाहो रो सकते हो। हम तो रो भी नहीं सकते क्योंकि हमारे रोने को ये फिरंगी लोग हमारी कमजोरी समझ बैठेंगे। ना तो मैं किसी का हबीब